Assalamu alaikum. I am Dr. Waris Iqbal, CBP chiropractor expert and you are watching my channel Vertebra Problem. आज हमारे साथ एक पेशेंट आए हुए हैं जिनकी लोअर बैक में एक प्रॉब्लम है। उनका नाम है एहसानुर रहमान। तो हम उनसे जो उनसे मिलते हैं और पूछते हैं कि उनको क्या तकलीफ है। सर आपका नाम? एहसानुर रहमान जी, क्या प्रॉब्लम है आपको? सर, थोड़ा सा लोअर बैक में थोड़ा सा इशू हुआ है। थोड़ा सा वज़न ज़्यादा उठा लिया था जिसकी वजह से कमर में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो गई है। तो एक साइड पे थोड़ी सी झुक गई है कमर। जी, तो इसका आपने कोई ट्रीटमेंट करवाया है पहले? जी, यहाँ से डॉक्टर खालिद महमूद साहब को मैंने दिखाया था। तो उन्होंने हमें जो सिटी स्कैन करा किया है। तो उन्होंने कहा है कि अभी इसका जो है ना ऑपरेट होगा। तो ऑपरेट के अलावा इसका कोई हल नहीं है। तो फिर मैंने ऑपरेट नहीं कराया इस टाइम। तो मैंने कहा चलो इसका अब डॉक्टर साहब, मैंने आपका नाम काफ़ी देखा है, आपके चैनल्स भी देखे हैं और उसमें देख रहा था कि आप माशाल्लाह ट्रीटमेंट बहुत अच्छा कर रहे हैं। जितने भी पेशेंट आ रहे हैं तो मैंने कहा चलो आपसे इसका ट्रीटमेंट करा लूँ। इस हवाले से मैंने इसलिए इसको ऑपरेट नहीं कराया। आप उल्टा लेट जाए। बहुत ज़्यादा तकलीफ है डॉक्टर साहब। कायरोप्रैक्टर थेरेपी ट्रीटमेंट मेथड में सबसे पहले जब पेशेंट लोअर बैक का पेशेंट होता है तो उसकी ड्रेसिंग की जाती है। तो हम आपको ड्रेसिंग करके दिखा रहे हैं कि पेशेंट की ड्रेसिंग किस तरह की जाती है। आराम आराम। कायरोप्रैक्टर थेरेपी ट्रीटमेंट मेथड में सबसे पहले सर्वाइकल स्पाइन को ठीक किया जाता है। जब सर्वाइकल ठीक हो जाती है तो स्टिफनेस कम हो जाती है और पेशेंट को रिलीफ मिलती है और पेशेंट जल्दी ठीक हो जाता है। मुंह बंद रखें। लंबा सांस लें, निकालें। ये लंबा सांस निकालें, ये लें, निकालें।
जी सर। हाँ, ये आगे पीछे देखिए। खोल। ये साइड, नेक्स्ट साइड पे मूव करें। लोअर बैक में इस जगह के ऊपर L4 L5 में कंप्रेशन है जो अब खत्म हो गया है। ओके सर, ठीक हो जाए, सीधा हो जाए, सो जाए, सीधा सो जाए। कोई दर्द है टांग में? ले जाए, नीचे ले जाए, यहाँ से हाथ निकाल लें। जी, गर्दन को आप होल्ड करें, मजबूत होल्ड लगाएं। छोड़ दें, ढीला छोड़ दें। जी, जी सर, कैसे महसूस कर रहे हैं एहसान रहमान साहब? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अब बिल्कुल फिट हूँ। अच्छा, जो भी मसला था सारा का सारा क्लियर हो गया। अब जो अभी बिल्कुल ही फिट बैठा हूँ। अब जितनी भी पेन
था सारे का सारा पेन ख़त्म हो गया, बिल्कुल अब चल फिर सकता हूँ, माशाल्लाह। बिल्कुल अब बिल्कुल फिट हो गया। तो आप क्या रिकमेंड करेंगे दूसरे लोगों को कि मैं ये रिकमेंड करना चाहूँगा कि जिन जिन दोस्तों को डॉक्टर साहिबान ने ऑपरेट का मशवरा दिया है वो ऑपरेट बिल्कुल ही ना करें। एक मरतबा डॉक्टर साहब के पास विज़िट करें, इंशाल्लाह ताला आपको बेहतर फील होगा और आप बहुत ही इंशाल्लाह सेहतमंद होके ही जाएंगे। मैं तो यही आप सबको सजेशन देना चाहूँगा सर। और हम आपकी ये वीडियो यूट्यूब के ऊपर लोड कर सकते हैं? बिल्कुल सर, इजाज़त है आपकी बिल्कुल तरफ से? सर, बिल्कुल इजाज़त है सर। जिनसे लोगों को फ़ायदा हो सिर्फ और कौन अच्छी बात हो सकती है सर। ठीक है सर, मेहरबानी। ओके जी।